हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल बेबी केयर में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ सर्दी खांसी और गले की खराश से राहत दिलाने में इलायची बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, सर्दी खांसी का मौसम है और हर घर में सर्दी खांसी आपको देखने को मिल सकती है, तो इसके लिए इलायची जो है बहुत ही लाभकारी है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। छोटी या हरी इलायची घर घर में पाई जाती है, जिसका इस्तेमाल रसोई में, चाय तो कभी खीर बनाने में किया जाता है। ये मसाला अपने गंध और स्वाद से भोजन को स्वादिष्ट बनाता है। अक्सर लोग मुंह की बदबू कम करने के लिए इलायची का उपयोग करते हैं, माउथ फ्रेशर के रूप में करते हैं। सिर्फ यही नहीं, इलायची में कई औषधीय गुण भी पाए जाते हैं जो लोग को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। दोस्तों, बदलते मौसम में सर्दी खांसी की परेशानी बेहद आम हो जाती है। इसके अलावा किसी संक्रमण के कारण भी लोगों को गले में खराश जैसी समस्या होती है। इन परेशानियों से छुटकारा पाने में इलायची का सेवन लाभकारी साबित होता है। सर्दी खांसी जुकाम और गले में खराश से जो लोग जूझ रहे हैं, उन्हें रोज रात को सोने से पहले आधा से 1 ग्राम इलायची पाउडर को शहद में मिलाकर खाना चाहिए। इससे बहुत ही फ़ायदा होता है सर्दी खांसी में, और अगर आपको गले में खराश है तो इसमें भी बहुत ही फ़ायदा होगा। और दोस्तों, इलायची इतना लाभकारी है कि और भी कई बीमारी हैं जिसे कंट्रोल करती है। जैसे कि हरी इलायची को पोटेशियम का बेहतरीन सोर्स माना जाता है। ये पोषक तत्व शरीर में सोडियम की मात्रा को संतुलित रखते हैं, जिससे रक्तचाप का स्तर काबू में रहता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में मदद करते हैं। शुगर लेवल भी नियंत्रण करता है, यानी कि एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबायोटिक्स गुणों से भरपूर होती है इलायची। दोस्तों, 2 इलायची को अच्छी तरह चबा कर खाने से कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहता है। इलायची की गंध से लोगों में स्ट्रेस कम होता है। इस कैलोरी फूड को खाने से वजन में गिरावट देखने को मिल सकती है, यानी कि आपका वेट भी लॉस हो सकता है। तो आप इलायची खाकर जरूर देखें जिसका वजन ज़्यादा हो। पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने में भी हरी इलायची का सेवन कारगर साबित होता है। एसिडिटी की परेशानी कम करने के लिए इलायची को पानी में डालकर उबाल लें और इसे ठंडा करके सेवन करें, तो आपको ये बहुत ही फ़ायदा पहुंचाएगा।